आज एक वीडियो ने मैं फिर से तैयार छे। बहुत ही जबरदस्त वीडियो होने वाला है, अंत तक बने रहें। अगर बेस्ट फोन अगर सस्ता चाहिए तो ये फोन जरूर देखो। आईटेल S23 जो कि 3D कर्व डिस्प्ले है और हर बार 16 GB रैम और हर बार 256 GB स्टोरेज। अगर डिस्प्ले बात करूँ तो फिंगरप्रिंट है, 50 मेगापिक्सल रियल कैमरा है, 32 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा, 5000 बैटरी। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही प्यारा फ़ोन है। अगर यार बात अगर कीमत करूँ तो 13 से 14 हज़ार आसपास 64 मिलिया भी इंडिया। अगर डिस्प्ले साइजर बात करूँ तो 6.78 इंच फुल HD एमोलेड डिस्प्ले है। बहुत ही प्यारा, बहुत ही ज़बरदस्त। अगर ये कीमत तो बहुत ही अच्छा फ़ोन बहुत ही मुश्किल से मिलना। और कैमरा की बात करूँ बहुत ही ज़बरदस्त है। वीडियो अगर पसंद हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो लाइक कर दें। धन्यवाद।